माननीय सदस्यगण, कुछ विषयों पर स्थगन प्रस्ताव की सूचनाएं हमें प्राप्त हुई है। अध्यक्ष जी ने किसी स्थगन प्रस्ताव की किसी भी सूचना के लिए अनुमति नहीं प्रदान की है। मैं आपसे निवेदन करता हूं कि आप अपने अपने स्थान पर आप बैठिए। सभा पटल पर रख जाने वाले पत्र आइटम नंबर 2 से 5 श्री अर्जुन राम मेघवाल जी। धन्यवाद सभापति जी, आपकी अनुमति से क्रम संख्या 2 पर श्री भूपेंद्र यादव जी के नाम के आगे अंकित दस्तावेज, क्रम संख्या 3 पर डॉक्टर जितेंद्र सिंह जी के नाम के आगे अंकित दस्तावेज और क्रम संख्या 4 पर श्री अश्विनी कुमार चौबे जी के नाम के आगे अंकित दस्तावेज और क्रम संख्या 5 पर डॉक्टर मुंजपारा महेंद्र भाई के नाम के आगे अंकित दस्तावेज आपकी अनुमति से सदन के पटल पर रखता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद। आइटम नंबर 6 डॉक्टर मनोज राजौरिया जी। धन्यवाद सभापति महोदय जी। सर, आई राइज टू ले ऑन द टेबल द 161st एंड 162 रिपोर्ट ऑन ऑफ द स्टैंडिंग कमिटी ऑफ द कॉमर्स एज लिस्टेड अगेंस्ट माई नेम एट सीरियल नंबर 6 इन टूडेज ऑर्डर पेपर। धन्यवाद। आइटम नंबर 7 श्री तीरथ सिंह रावत जी। धन्यवाद अध्यक्ष जी। मैं आज की कार्य सूची में कर्म संख्या 7 पर मेरे नाम के आगे सूचीबद्ध परिवहन पर्यटन और संस्कृति संबंधी अस्थायी समिति के 293 प्रतिवेदन की एक प्रति सभा पटल पर रखता हूं। धन्यवाद। आइटम नंबर 8 डॉक्टर जितेंद्र सिंह जी। योर काइंड permission arise to lay on the table of the house a statement regarding the status of implementation and recommendations contained in the 333rd report of the standing committee of science and technology and environment forest and climate change on demands for grant 2020-21 pertaining to the ministry of earth sciences and the status of implementation of the recommendations contained in the 342nd report of the standing committee on science and technology environment forest and climate change on demands for grants 2020-21 pertaining to the department of biotechnology ministry of science and technology. Thank you speaker sir. Dhanyawad. Item number 9 Sri Arjun Ram Meghwal ji. Honorable Chairperson sir, with your permission, I rise to announce that government business during the week commencing Monday, the 26th of July 2021, may consist of consideration of any item of the government business carried over from today's order paper. It contains number 1, consideration and passing of the Factories Regulation Amendment Bill 2020. Second, consideration and passing of the National Institute of Food Technology Entrepreneurship and Management Bill 2021 as passed by Rajya Sabha. Second, discussion on a statutory resolution seeking disapproval of the Insolvency and Bankruptcy Code Amendment Ordinance 2021 promulgated by the President of India on 4th April 2021 and consideration and passing of the Insolvency and Bankruptcy Code Amendment Bill 2021. Third, discussion on statutory resolution seeking disapproval of the Commission for Air Quality Management in National Capital Region and Adjoining Areas Ordinance 2021 promulgated by the President of India on 30th April 2021 and consideration and passing of the Commission for Air Quality Management in National Capital Region and Adjoining Area Bill 2021. Fourth, discussion on the statutory resolution seeking disapproval of the Essential Defence Services Ordinance 2021 promulgated by the President of India on 30th June 2021 and consideration of passing of the Essential Defence Services Bill 2021. Fifth, discussion on statutory resolution seeking disapproval of the Indian
Medicine Central Council Amendment Ordinance 2021 promulgated by the President of India on 22nd April 2021 and consideration and passing of the Indian Medicine Central Council Bill 2021. Sixth, discussion on the statutory resolution seeking this approval of the Homeopathic Central Council Amendment Ordinance 2021 promulgated by the President of India on 16th May 2021 and consideration and passing of the Homeopathic Central Council Amendment Bill 2021. Seventh, consideration and passing of the Inland Vessel Bill 2021. 8. Consideration and passing of the Coconut Development Board Amendment Bill 2021 after it passed by the Rajya Sabha. Thank you. Item number 10, Sri Arjun Ram Meghwal ji. Thank you, Chairperson, sir. With your kind permission, on behalf of my senior colleague Sri Pehlad Joshi, Honorable Minister of Parliament Affairs, Coal Mines, I rise to move the following, that the members of this House do proceed to elect in the manner required by sub rule 3 of rule 254, read with sub rule 1 of rule 312b of the rules of procedure and conduct of business in Lok Sabha, one member from amongst themselves to serve as a member of the committee on public undertaking for the unexpired portion of the term of the committee, Vice Srimati Meenakshi Lekhi, appointed as minister. प्रश्न यह है कि श्री अर्जुन राम मेघवाल जी द्वारा द्वारा प्रस्तुत प्रस्ताव को स्वीकृत किया जाए. जो सदस्य प्रस्ताव के पक्ष में है वो हाँ कहे, जो सदस्य प्रस्ताव के विपक्ष में है वो ना कहे. मेरे विचार में निर्णय हाँ वालों के पक्ष में हुआ, हाँ वालों के पक्ष में हुआ, प्रस्ताव स्वीकृत हुआ. आइटम नंबर 11, श्री गिरीश बापट जी. महोदय, मैं प्रस्ताव करता हूं कि सभा के सदस्य लोकसभा के प्रक्रिया तथा कार्य संचालन नियम के नियम 311 से उपनियम 1 के साथ कठित नियम 254 के उपविभाग 3 के अधीन यथा अपेक्षित रीति से एडवोकेट अजय भट्ट के मंत्री नियुक्त होने जाने पर प्राकलन समिति का सदस्य नहीं रह जाने के कारण उनके स्थान पर समिति के कार्यकाल की शेष अवधि में कार्य करने के लिए अपने में से एक सदस्य निर्वाचित करें. धन्यवाद. प्रश्न यह है कि श्री गिरीश बापट जी द्वारा प्रस्तुत प्रस्ताव को स्वीकृत किया जाए. जो सदस्य प्रस्ताव के पक्ष में है वो हाँ कहे, जो सदस्य प्रस्ताव के विपक्ष में है वो ना कहे. मेरे विचार में निर्णय हाँ वालों के पक्ष में हुआ, हाँ वालों के पक्ष में हुआ, प्रस्ताव स्वीकृत हुआ. आइटम नंबर 12, श्री अधीर रंजन चौधरी जी. श्री सतपाल सिंह जी. आदरणीय अध्यक्ष महोदय, आपकी अनुमति से मैं प्रस्ताव करता हूँ कि सभा के सदस्य लोकसभा की प्रक्रिया तथा कार्य संचालन नियम के नियम 309 के उपनियम 1 के साथ पठित नियम 254 के उपनियम 3 द्वारा अपेक्षित रीति से श्रीमती दर्शना विक्रम जरदोस जी और श्री अजय मिश्र टेनी जी, जो माननीय मंत्री के रूप में नियुक्त हुए हैं, उनके स्थान पर समिति के कार्यकाल की शेष अवधि के लिए लोक लेखा समिति पीएससी के सदस्यों के रूप में कार्य करने के लिए अपने में से दो सदस्य निर्वाचित करें. धन्यवाद. प्रश्न यह है कि डॉक्टर सत्यपाल सिंह द्वारा प्रस्तुत प्रस्ताव को स्वीकृत किया जाए. जो सदस्य प्रस्ताव के पक्ष में है वो हाँ कहे, जो सदस्य प्रस्ताव के विपक्ष में है वो ना कहे. मेरे विचार में निर्णय हाँ वालों के पक्ष में हुआ, हाँ वालों के पक्ष में हुआ, प्रस्ताव स्वीकृत हुआ. आइटम नंबर 13, डॉक्टर सतपाल सिंह जी. आदरणीय अध्यक्ष महोदय, पुनः आपकी अनुमति से मैं प्रस्ताव करता हूँ, यह सभा राज्यसभा से यह सिफारिश करती है कि राज्यसभा में श्री भूपेंद्र यादव जी और श्री राजीव चंद्रशेखर जी, जो मंत्री के रूप में नियुक्त हो गए हैं,
उनके स्थान पर समिति की शेष अवधि के लिए राज्यसभा से दो सदस्यों को इस सभा की लोक लेखा समिति पीएसी के साथ संबंध करने हेतु नाम निर्दिष्ट करने पर सहमत हों और राज्यसभा द्वारा इस प्रकार नाम निर्दिष्ट सदस्यों के नाम इस सभा को सूचित करें। धन्यवाद। प्रश्न ये है कि डॉक्टर सतपाल सिंह जी द्वारा प्रस्तुत प्रस्ताव को स्वीकृत किया जाए, जो सदस्य प्रस्ताव के पक्ष में है वो हाँ कहे, जो सदस्य प्रस्ताव के विपक्ष में है वो ना कहे। मेरे विचार में निर्णय हाँ वालों के पक्ष में हुआ, हाँ वालों के पक्ष में हुआ, प्रस्ताव स्वीकृत हुआ। श्री तापिर गांव जी। ऑनरेबल चेयरमैन सर, आई बेग टू मूव दैट द मेंबर्स ऑफ द हाउस डू प्रोसीड टू इलेक्ट इन द मैनर रिक्वायर्ड बाय सब रूल 3 ऑफ द रूल 254 रीड विथ द सब रूल 1 ऑफ रूल 331 बी ऑफ द रूल ऑफ प्रोसीजर्स एंड द कंडक्ट ऑफ बिजनेस इन द लोकसभा 3 मेंबर्स फ्रॉम अमंग्स देमसेल्फ टू सर्व एज मेंबर ऑफ द कमिटी ऑन द वेलफेयर ऑफ शेड्यूल कास्ट एंड शेड्यूल ट्राइब फॉर द एक्सपायरी पोर्शंस ऑफ द टर्म ऑफ द कमिटी वाइस श्री ए नारायण स्वामी श्री इंजीनियर विशेश्वर टुडू एंड श्री बाना प्रताप सिंह वर्मा अपॉइंट एज ए मिनिस्टर। धन्यवाद। प्रश्न ये है कि श्री तापिर गांव जी द्वारा प्रस्तुत प्रस्ताव को स्वीकृत किया जाए, जो सदस्य प्रस्ताव के पक्ष में है वो हाँ कहे, जो सदस्य प्रस्ताव के विपक्ष में है वो ना कहे। मेरे विचार में निर्णय हाँ वालों के पक्ष में हुआ, हाँ वालों के पक्ष में हुआ, प्रस्ताव स्वीकृत हुआ। आइटम नंबर 15, श्री राजेश वर्मा जी। सभापति जी, महोदय, मैं निम्नलिखित प्रस्ताव पेश करता हूँ कि इस सभा के सदस्य लोकसभा के प्रक्रिया तथा कार्य संचालन नियम 254 के उपनियम 3 के अंतर्गत श्री संजय सेठ द्वारा त्यागपत्र दिए जाने और श्री कपिल मोरेश्वर पाटिल को मंत्री नियुक्त किए जाने के कारण उनके स्थान पर अन्य पिछड़े वर्गों के कल्याण संबंधी समिति की शेष अवधि के लिए समिति के सदस्य के रूप में कार्य करने के लिए अपने में से 2 सदस्य निर्वाचित करें। धन्यवाद। धन्यवाद जी। प्रश्न यह है कि श्री राजेश वर्मा जी द्वारा प्रस्तुत प्रस्ताव को स्वीकृत किया जाए, जो सदस्य प्रस्ताव के पक्ष में है वो हाँ कहे, जो सदस्य प्रस्ताव के विपक्ष में है वो ना कहे। मेरे विचार में निर्णय हाँ वालों के पक्ष में हुआ, हाँ वालों के पक्ष में हुआ, प्रस्ताव स्वीकृत हुआ। आइटम नंबर 16, श्री राजेश वर्मा जी। हूँ कि यह सभा राज्यसभा से सिफारिश करती है कि राज्यसभा के श्री के रागेश, जो राज्यसभा से सेवानिवृत्त हो गए हैं, और श्री बीएल वर्मा, जो मंत्री के रूप में नियुक्त हो गए हैं, के स्थान पर सभा की अन्य पिछड़े वर्गों के कल्याण संबंधी समिति के कार्यकाल के शेष भाग के लिए समिति के साथ सहयोजित होने के लिए अपने में से 2 सदस्य नाम निर्दिष्ट करने के लिए सहमत हों और राज्यसभा द्वारा इस प्रकार नाम निर्दिष्ट सदस्यों के नाम इस सभा को सूचित करें। धन्यवाद। प्रश्न यह है कि श्री राजेश वर्मा जी द्वारा प्रस्ताव को स्वीकृत किया जाए, जो सदस्य प्रस्ताव के पक्ष में है वो हाँ कहे, जो सदस्य प्रस्ताव के विपक्ष में है वो ना कहे। मेरे विचार में निर्णय हाँ वालों के पक्ष में हुआ, हाँ वालों के पक्ष में हुआ, प्रस्ताव स्वीकृत हुआ। आइटम नंबर 17, श्री पीपी चौधरी जी। चेयरमैन सर, विद योर काइंड परमिशन आई मूव द फॉलोइंग मोशन दैट दिस हाउस टू एक्सटेंड अप टू द फर्स्ट वीक ऑफ द विंटर सेशन ऑफ पार्लियामेंट 2021
the time for presentation of the report of the Joint Committee on the Personal Data Protection Bill 2019. है कि श्री पीपी चौधरी जी द्वारा प्रस्तुत प्रस्ताव को स्वीकृत किया जाए. जो सदस्य प्रस्ताव के पक्ष में है वो हाँ कहे, जो सदस्य प्रस्ताव के विपक्ष में है वो ना कहे. मेरे विचार में निर्णय हाँ वालों के पक्ष में हुआ, हाँ वालों के पक्ष में हुआ, प्रस्ताव स्वीकृत हुआ. नियम 377 के अधीन सभा पटल पर रखे जाने वाले मामलों के संबंध में अध्यक्ष द्वारा की जाने वाली घोषणा जिन माननीय सदस्यों को आज नियम 377 के अधीन मामलों को उठाने की अनुमति प्रदान की गई है वो अपने मामलों के अनुमोदित पाठ को तुरंत व्यक्तिगत रूप से सभा पटल पर रखे. सभी आप सभी सीनियर मेंबर हैं, आप सभी सीनियर मेंबर हैं. अपने लोकतंत्र में जो इस प्रकार का व्यवहार देता है वो हमें शोभा नहीं देता है. मेरा आपसे निवेदन है कि आप अपने अपने स्थान पर जाए, अपने सीट पर जाए और सभा जो है लोकतंत्र का मंदिर है और इसके गरिमा का पालन करना हम सबका फर्ज बनता है. सभा की कार्यवाही सोमवार दिनांक 26 जुलाई 2021 को प्रातः 11 बजे तक स्थगित की जाती है.